हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सोफन। आप देख रहे हैं टेक्निकल सोफन। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये जो देख रहे हैं आप, मैं इसको अनबॉक्सिंग करके अब दिखाऊंगा। गुड नाइट एक्टिव प्लस अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करके दिखाऊंगा कैसा लुक है इसका। तो मैं इसको खोलूंगा, खोल के दिखाऊंगा क्या क्या है इसमें। एक है ये है एक बिजली के गूंजने का, और एक ये है डिब्बा, इसको इधर लगाने का। और एक चीज़ है यहाँ पर, ये मैनुअल गार्ड, ये इसका ऑल डिटेल्स है। आप देख रहे हैं, ये है मैनुअल है। तो इसके खोल के देखूंगा कैसा उसमें लगाना है। इसको खोलना पड़ेगा। खोलने के बाद इधर से इसको ऊपर से लगाना है। इधर से इधर इसको घुमाना पड़ता है। टाइट हो जाने के बाद इसको बिजली पे डुबा देना है बोर्ड में। तो मेरे घर में अब बिजली नहीं है, मैं दिखा नहीं सकता हूँ। इस पे आप देख रहे हैं नॉर्मल मोड में है, ये नॉर्मल मोड में है। एक्टिव प्लस ये स्लो है, ये स्पीड में, ये ऑन ऑफ इस तरह के ये चलता है बोर्ड में गूंज देने के लिए। तो ये था अनबॉक्सिंग का लुक। ये वीडियो को आप लोगों को अच्छा लगा तो ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को सब्सक्राइब करना, एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।